अनाम्यम के सभी दर्शकों को सादर प्रणाम और गणतंत्र दिवस की सभी देशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं। आज हम बात करेंगे रिपीटेड कोल्ड एंड कफ, यानी कि बार बार सर्दी जुकाम हो जाता है, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। ये बार बार जो सर्दी जुकाम होता है ये किसी भी वजह से हो सकता है, हमारे खान पान की वजह से, स्थान और मौसम में जो चेंज होते हैं उसकी वजह से। तो इससे निजात हम किस तरह से पा सकते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। आज मैं आपको एक इस तरह की क्रिया बताऊंगा जिससे आप इस बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। आपने उस क्रिया का नाम भी सुना होगा और वो आप करते भी होंगे, लेकिन उसको प्रॉपर वे में पूरी तरह से किस तरह से करेंगे। कपालभाति। कपालभाति वो क्रिया है जिससे हम रिपीटेड कोल्ड एंड कफ से बार बार जो हमें सर्दी जुकाम होता है उससे हम छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन आपको बता दूं कि कपालभाति जो आपने देखा होगा, सुना होगा या किया होगा, वो एक्चुअली एक स्टेप है। कपालभाति के 4 स्टेप्स होते हैं। वो चारों स्टेप्स हमें करने होंगे और किस तरह से करने होंगे ये मैं आज आपको बताता हूँ। स्टेप 1, ज्ञान मुद्रा। लंबा गहरा श्वास और हम कपालभाति क्रिया शुरू करते हैं। इस तरह से हमें 100 स्ट्रोक्स करने हैं और 100वां स्ट्रोक पूरी तरह से हमें अपनी श्वास को खाली कर देना। स्टेप नंबर 2, रिंग फिंगर से हम अपनी बाईं नासिका को बंद करेंगे और दाईं नासिका को खुला रखेंगे और कपालभाति की वही क्रिया शुरू करेंगे सिर्फ एक नासिका से। इस तरह से हमें 50 स्ट्रोक लगाने हैं और 50वां स्ट्रोक श्वास को पूरी तरह से खाली कर देंगे। स्टेप नंबर 3, बाईं नासिका से अब हम कपालभाति क्रिया करेंगे। अंगूठे से अपनी दाईं नासिका को बंद करेंगे, लंबा गहरा श्वास और कपालभाति क्रिया शुरू। और 50वां स्ट्रोक पूरी तरह से अपनी श्वास को खाली कर दें। चौथा स्टेप, दोनों नासिका से हमें कपालभाति क्रिया को करना है। किस तरह से? पहले एक नासिका से, फिर दूसरी नासिका से। रिंग फिंगर और अंगूठे को हम यूज करेंगे। पहले दाईं से और 50वां स्ट्रोक पूरी तरह से हम अपनी श्वास को खाली करते हैं। पहले हमने दाईं नासिका को यूज किया स्टेप नंबर 2 के लिए, फिर स्टेप नंबर 3 के लिए हमने बाईं नासिका को यूज किया। वो इसलिए कि सर्दियों में हमें पहले दाईं नासिका को यूज करना चाहिए और जैसे गर्मियां होती हैं तो गर्मियों में हमें बाईं नासिका को यूज करना चाहिए। ये कपालभाति क्रिया के चारों स्टेप्स हमें हर रोज करने चाहिए। ये करने से हमें बार बार जो हमें सर्दी जुकाम होता है उससे हम निजात पा सकते हैं। इसके अलावा जब कभी ऐसा लगता है कि सर्दी जुकाम हम पर हावी हो गया है तो एक बाउल में, एक जो चौड़े मुंह का बाउल होता है, उसमें पानी को गर्म करना है। उबलते हुए पानी में हमें 2 चम्मच अजवाइन डाल लेनी है। जब उसको ढक के हमें खूब अच्छी तरह से खौला लेना है। जब वो अच्छी तरह से पानी उबल जाए तो हमें उस बर्तन को रख के और बर्तन और सर पर पूरी तरह से ढक कर तौलिया और इस तरह से हमें भाप लेनी है। अगर ज्यादा सर्दी जुकाम है तो 3 दिन तक लगातार हमें ये भाप लेनी है, सिर्फ 3 दिन तक, चौथे दिन ना लीजिएगा।
और जैसा कि मैंने कपालभाति क्रिया में कहा कि बड़ी तेजी से स्ट्रोक्स लगाने की बजाय हमें आराम से और प्रॉपर तरीके से हमें स्ट्रोक्स लगाने चाहिए। वी हैव टू प्रिफर क्वालिटी ओवर क्वांटिटी। जो लोग एडवांस स्टेजेस में हैं कपालभाति के और उन्हें एक्सपीरियंस है, वो अच्छी तरह से बड़ी तेजी से स्ट्रोक्स कर सकते हैं, तो वो स्ट्रोक्स करते रहिए। धीरे धीरे हमें अपने स्ट्रोक्स को बढ़ाना होता है। पहला स्टेप जो हमने 100 स्ट्रोक्स थे उसको 200 करना है और फिर 300 करना है, और जो हमारे 50 वाले स्टेप्स थे सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ, उनको 100 तक लेके जाना है। इससे ज्यादा हमें कपालभाति क्रिया बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि कहा गया है अति सर्वत्र वर्जयेत, यानी कि एक्सेस में हमें कोई भी चीज नहीं करनी चाहिए, एक्सेस को हमें अवॉइड करना चाहिए। आपके उत्तम स्वास्थ्य की कामना करता हूं और आने वाली वीडियोस में फिर आपसे मिलता हूं। तब तक के लिए सादर प्रणाम। आरोग्यवान भव।